हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि ड्राई कफ़ जो होती है, सूखा दस्त जिसे आम भाषा में बोलते हैं। अचानक रात के टाइम सोते सोते जो है सूखा दस्त उठता है, तेज़ खांसी होती है, उसे उल्टी का मन करता है, सीने में दर्द होने लगता है खांसते खांसते। तो ये उन सभी जो कफ़ ड्राई कफ़ के लिए है ये सिरप जो है। तो ये खांसी जुकाम दोनों में काम आता है। इसमें जो मेडिसिन होती है डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनिनामाइन मेलेट सिरप है ये, और ये वॉकहार्ड कंपनी बनाती है। आपका ये 144 रुपये इसका एमआरपी होता है। तो ये ड्राई कप में बहुत ही अच्छा काम करता है। अगर इसकी बात करें इसके साल्ट की कि तो इसमें जो है 5 ml जो कंटेंट होते हैं, डेक्सामेथासोन जो है इसमें 10 mg होता है 5 ml में, और टू क्लोरफेनिनामाइन जो है इसमें 2 mg होता है 5 ml में। और इसमें जो है आपका इसको जो है इसकी डोज की बात